वर्तमान बड़ खबर सृष्टि होउछि लघुचाप से ओडिशार एसबु जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कला भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। चलतु जानिबा ओडिशा उपरे कोन रहिछि यार प्रभाव केउ केउ राज्य को सतर्क जारी कर जायछि ए संपर्क में संपूर्ण अपडेट जानिବାକୁ चाहुथिले वीडियोटी को शेष पर्यंत देखंतु। जदियो आपण माने नुआ वीडियो देखुछंती पूर्वरु हम चैनल के सब्सक्राइब करनांती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करिया सहित पाखरे आस्तुया बेल आइकन टी को दबाई दियंतु। आसंता 15 तारिख जाए राज्य में प्रबल वर्षा हो पारे कहीं 17 तारिख में सृष्टि हो लघुचाप से यार प्रभाव में 18 तारिख राज्य में वर्षार परिमाण वृद्धि पाइब कहीं वरिष्ठ पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेन्द्रनाथ पशुपालक यह पूर्वानुमान करिसेंती। 15 और 16 तारिख बेलू पूर्व पश्चिम ट्रफ सृष्टि हो पारे कहीं यार पूर्व भाग में उत्तर बंगोपसागर जाए लंबिबार संभावना अच्छी। पुणी 15 और 16 तारिख में उत्तर बंगोपसागर में एक घूर्णिबलटी सृष्टि हो से 17 लघुचाप रूप नहीं पारे कहीं यार प्रभाव में 18 वर्षा बढ़ से दक्षिण ओडिशा रे प्रबल अति प्रबलतर वर्षा हबार संभावना अच्छी। तेबे 18 पर भल वर्षा थिबारु रुआ और बेउषण चाषी प्रस्तुत रुहंतु बोली डॉक्टर पशुपालक कहिसेंती।